हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं सरसों का साग, जिसके लिए हमें चाहिए साग, पालक और कुछ अदरक और लहसुन कटे हुए। सबसे पहले हमने साग को कुकर में डाल लिया और 4 से 5 मिनट तक बॉईल कर लिए। अब आप देखेंगे कि इसमें एक्स्ट्रा पानी आ गया, साग थोड़ा पानी छोड़ गया, तो उसे हमने पहले निकाल लिया। और अब इसमें हमने कटी धुली हुई पालक डाल दी और थोड़ा नमक, अदरक, लहसुन इसके साथ डाल दिए। अब 40 से 45 मिनट तक कुकर को बंद करने के बाद उसे अच्छे से उबलने दें। 4 से 5 विसल उसके आने दें और उसके बाद आप अगर 1 घंटा रखना चाहते हैं तो रख दें। फिर मथनी या फिर ब्लेंडर की मदद से उसे अच्छे से बारीक कर लें। अगर आपके घर में बारीक खाना पसंद करते हैं तो उसे ज़्यादा बारीक कर लीजिए। अगर खड़ा खड़ा पसंद करते हैं तो वैसा कर लीजिए। अब आपके घर में जैसा भी तड़का बनाना पसंद करते हैं वैसा तड़का लगाकर साग को एंजॉय कीजिए। थैंक